हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल। आज एक प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग है जिसको कि तिस्या कर रही है। ये कप स्टैंड है तो तिस्या उसको खोल के दिखाएगी। तो चलिए देखते हैं। मम्मी ये खुल नहीं रहा। ये मैंने अमेज़न से मंगाया था और ऐसे कोई भी चीज़ मंगाओ तो उसको खोलने के लिए बहुत ही इंटरेस्टेड होती है ये। तो उसको बहुत ही मज़ा आता है ऐसे खोलने में। तो आज मैंने उसको बोला कि चलो ये अनबॉक्सिंग का वीडियो बनाएंगे तुम्हारा। तो वो बहुत ही खुश हो गई और ऐसे ही खोलने में आ गई है वो। तो चलिए इसको वो खोल रही है, देखते हैं। उसको ऐसे चीज़ों में बहुत ही मज़ा आता है, उसको गेम मिल जाता है जैसे कोई। ये मैंने ऑफर प्राइस में लिया था, उस टाइम ये था 710 का। तो मुझे पड़ा है ये 330 का पड़ा है। तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे इसको बहुत दिनों से ज़रूरत थी तो मैंने ये लिया है। चलिए इसकी अभी पॉलीथीन खोलेगी वो। तो बहुत ही मतलब स्टील का है और बहुत मजबूती का है। इसका लंबाई जो है 35 सेंटीमीटर है और 12 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई है। तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग भी है। मैं थोड़ा सा पहले सोची थी इसकी स्टेबिलिटी को लेके कि थोड़ा स्टेबल रहेगा कि नहीं, बट बहुत ही अच्छा है, एब्सोल्युटली स्टेबल है। आई एम रियली हैप्पी। देखिए ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग भी है और ऐसे जिस जगह पे रखते हैं तो ये टिकाऊ भी है, गिरता बिल्कुल भी नहीं है। देखिए ये बड़े खुश होके उसमें कप टांगने लगी है, उसको मज़ा आ रहा है। और इसमें हेवी कप भी डाल टांगने से भी कुछ नहीं हो रहा है, ये हिल भी नहीं रहा है, बहुत अच्छे स्टेबल हो रहा है, कोई गिरने का डर भी नहीं है। बहुत अच्छी प्रोडक्ट है, रियली गुड है ये, वैल्यू फॉर मनी है। इसको बहुत मज़े आ रहे हैं, काउंट करके गिन रही है। इसमें 12 कप आ रहे हैं तो सारे कप इकट्ठे रह जाते हैं। देखिए इसकी जो हुक है वो भी बहुत ही अच्छी मजबूती से लगी है। तो इसमें कोई टूटने या कुछ क्रैक होने का भी चांसेस नहीं है। बहुत अच्छा है। मुझे पहले लेने में थोड़ा सा डर लग रहा था कि कैसा प्रोडक्ट होगा, कैसा आएगा, पर बहुत ही अच्छी है। मुझे बहुत अच्छा लगा इसको देख के। आप लोग भी ज़रूर इसको लेना चाहे तो ले लीजिए, ऐसे ऑफर प्राइस में लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। और ये जगह भी कम ले रही है अपने प्लेटफॉर्म में, बहुत कम जगह में सारे कप आ जा रहे हैं। जैसे कोई प्लास्टिक का स्टैंड वगैरह लो तो उसमें बहुत जगह ले लेते हैं ये लोग, तो ये कम जगह में हो रही है। तो इससे को तो एक दिन इसी में ही चला जाएगा, इसी को खेलते हुए उसका बार बार कप टांगेगी और अलग करेगी, उसको बहुत ही मज़ा आ रहा है ऐसे। इसीलिए ही मैंने इसको एक बेड पे रखा था है, ताकि कब गिरेगी भी तो टूटेगा नहीं। नहीं तो नीचे रखूँगी तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा, सोच के मैंने बेड पे ही उसको तू खोल और यहीं पे ही खेल बोली उसको। तो उसमें बहुत ही उसको अच्छा लग रहा है। देखिए बहुत सारे कप टंग के भी उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, ये अच्छे से खड़े होके रह रहा है। जबकि ये बेड पे भी है तो फर्श पे रहेगा तो ये बहुत ही अच्छे से रहेगा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए। थैंक यू।